तो दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप आईक्यू मोबाइल की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, यदि आप आईक्यू का कोई भी फ़ोन यूज़ करते होंगे, तो आप एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है, इसको ऑन कर देंगे तो आपका साउंड 10 गुना इंक्रीज़ हो जाएगा। ऐसे और कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग बताऊँगा जो कि आपके आईक्यू फ़ोन में होते हैं, जिसको करने के बाद आपका साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यह सेटिंग आपको कहाँ पे मिलेगा, तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने के बाद यदि आप आईक्यू का फ़ोन यूज़ करते हैं और अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको आना अपने फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद सबसे पहले आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको मीडिया वॉल्यूम को फुल कर लेना है, इससे भी आपका साउंड इंक्रीज़ हो जाता है। अब आपको नीचे आना है, यहाँ पे ऑडियो बूस्टर का ऑप्शन दिया हुआ है, इसको ऑन कर देना है। यह आपके स्पीकर को बूस्ट करने के लिए दिया होता है, यह आपकी आवाज़ को काफ़ी बूस्ट कर देगा। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है, ऊपर सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा, आपको सर्च करना है मोनो ऑडियो। अब आपको मोनो ऑडियो पे क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको मोनो ऑडियो सेटिंग मिल जाता है। यह सेटिंग भी आपके फ़ोन में बंद होता है। तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। ये आपके साउंड को कंबाइन कर देता है। इससे आपका साउंड बहुत ही एनहांस हो जाता है। तो इस सेटिंग को करने के बाद आपको बैक आना है। अब आपको नीचे आना है। यहाँ पे अबाउट फ़ोन पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करना है। अब बिल नंबर पे 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन इनेबल होगा। अब आपको बैक आना है, यहाँ पर सिस्टम मैनेजमेंट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आने के बाद आपको डेवलपर ऑप्शन मिल जाएगा। अब आपको इस पे क्लिक कर देना है। अब आपको इसमें नीचे आना है, मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ आपके आईक्यू फ़ोन के। यह सेटिंग सब आईक्यू मोबाइल में मिलेगा। आप आईक्यू 5G का कोई भी फ़ोन यूज़ करते होंगे, तो आपको नीचे आना है। चलिए थोड़ा-सा और ऊपर चलते हैं। यहाँ पे आपको एक सेटिंग मिलेगा, डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग बंद होता है आपके फ़ोन में। यदि आपका स्पीकर फटा हो या आपके साउंड से बिल्कुल आवाज़ नहीं आ रहा होगा, तब भी ठीक कर देगा। तो इस सेटिंग को ऑन कर देना। इसको ऑन करते ही आपका आईक्यू मोबाइल का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। यह आपके आईक्यू फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। तो यही आपको इम्पोर्टेंट सेटिंग करना है। और यदि आप अपन आईक्यू फ़ोन को फास्टर करना चाहते हैं, तो मैंने उस पर वीडियो बनाया, आई कार्ड एंड स्क्रीन पे लिंक दे दूँगा, जाके देख सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करेगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।